So today we will do exercises of chapter mineral and power resources. We have done this chapter. Today we will do exercises. And first is name three common minerals used by you every day. Three common minerals used by you every day. Who wants to give answer? Yes. From the class, Angel. Good. आप कोई भी बच्चे जो डेली रूटीन में यूज करते हो, यू कैन गिव आंसर. फॉर एग्जाम्पल, सॉल्ट, ग्रेफाइट, आप पेंसिल यूज करते हो, एंड देन पेट्रोल. आप घर से स्कूल आते हो या कहीं और भी जाते हो, पेट्रोल. And any mineral you want to give, you can give your answer. Depend upon you. Or you can give aluminium because घर में हम utensils भी तो use करते हैं. So it's your wish. Next, what is an ore? What are ores of metallic minerals generally? Where are ores of metallic minerals generally located? First is what is ore? तो इसमें आप बताओगे रॉक फ्रॉम विच मिनरल्स आर माइंड आर नोन एज ओर्स. या रॉक फ्रॉम विच मिनरल्स आर माइंड इज नोन एज ओर. बिकॉज ओर आपको क्वेश्चन जो है दैट इज गिवन इन, आप कह सकते हो कि इज लगा के दिया हुआ है, तो इज में ही आंसर दे सकते हो. रॉक फ्रॉम विच मिनरल्स आर माइंड इज कॉल्ड ओर. अब उन्होंने पूछा है फ्रॉम वेयर, कहाँ से आपको ये मिनरल्स metallic minerals generally, where are the ores of metallic minerals generally located? So minerals of metallic mineral are generally located in igneous and metamorphic rocks. Igneous and metamorphic rocks, two regions rich in natural gas resource. Vedanti, hurry up. Two regions rich in natural gas resources. हरिया वेदांति, गिव टू रीजन्स. वेदांति बी क्विक. टू रीजन्स वेदांति, अनम्यूट योरसेल्फ. मैम, जैसलमेर एंड कृष्णा गोदावरी डेल्टा. गुड, जैसलमेर एंड कृष्णा गोदावरी डेल्टा. यस, करेक्ट आंसर, वेरी गुड. नेक्स्ट इज which sources of energy would you suggest for? First is rural areas. Rural areas ke liye hands up karo. Who want to give answer? Here again Vedanti, no anyone else from the students who are sitting online. Who want to give answer? Yes, Sadhika will give answer loudly. Sadhika, रूरल एरियाज के लिए आपने बोला सोलर एनर्जी एंड विंड मिल्स. सोलर एनर्जी एंड विंड मिल्स. ऐसा क्यों? बिकॉज हाई बिल्डिंग्स नहीं है वहां पे, जो कि उनके लिए ऑब्स्टेकल्स का काम करें. देयर आर नो सच हाई बिल्डिंग्स दैट एक्ट एज ऑब्स्टेकल फॉर सनलाइट एंड द मूवमेंट ऑफ द एयर. तो आप सिर्फ यही बताओ, सोलर एनर्जी एंड विंड मिल्स. Next is coastal areas, windmills and tidal energy. Windmills and tidal energy. Manya, wait, आपकी turn आएगी. Next is arid regions, dry regions, windmills and solar energy. Windmills and solar energy. Next, five ways in which you can save energy at home. ये तो मुझे जो घर पे बैठे हुए बच्चे हैं वो बेटर बताएंगे एक एक करके पॉइंट. हाउ यू कैन सेव एनर्जी एट होम. आप क्या करोगे, आप अपनी एनर्जी को घर में आप कैसे करोगे बताओ? इलेक्ट्रिसिटी को वेस्ट करोगे? यस. मान्या बी क्विक. मान्या गिव आंसर. फाइव वेज इन विच यू कैन सेव एनर्जी एट होम. यस हरी अब मान्या, आई हैव अनम्यूटेड यू. मान्या
अनम्यूट योरसेल्फ। यूज बायोगैस एज कुकिंग फ्यूल। यूज बायोगैस एज कुकिंग फ्यूल, यस गुड, वेरी गुड। नेक्स्ट वेदांति, गिव आंसर, गिव सेकंड पॉइंट। ड्राई क्लोथ्स इन सनलाइट इंस्टेड ऑफ यूजिंग इलेक्ट्रिक ड्रायर। गुड, वेरी गुड। ड्राई क्लोथ्स इन सनलाइट इंस्टेड ऑफ यूजिंग इलेक्ट्रिकल ड्रायर्स। थर्ड पॉइंट मनीषा फ्रॉम द क्लास, रिपीट इट अगेन। यस, प्रमोट सोलर एनर्जी टू सेव electricity, promote solar energy, yes you can write promote solar energy, yes Sadhika, next point, use, yes CNG cylinders, yes, next switch off fans and lights when there is no use, use pressure cooker for cooking food, avoid pans, use pressure cooker, ताकि pans में तो फिर wastage of fuel होएगी, use pressure cooker while cooking food. So you can give any use, five ways how you can save energy at home. ठीक है, depend upon your wish, आपने इसको कैसे लिखना है. Next, next is pick the correct answer. Which one of the following is not a characteristic of minerals? They are created by natural processes. They have definite chemical composition. They are inexhaustible. Their distribution is uneven. इनमें से कौन नहीं है? Yes. Speak loudly. They are inexhaustible. Very good. क्योंकि कुछ sources ऐसे होते हैं जो exhaustible होते हैं. For example, फ्यूल्स, जैसे आप कह सकते हो पेट्रोलियम वगैरह, ये एग्जॉस्टिबल है. तो इधर तो वो कह रही है दे आर इन एग्जॉस्टिबल, सारी थोड़ा इन एग्जॉस्टिबल है. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग इज लीडिंग प्रोड्यूसर ऑफ कॉपर इन द वर्ल्ड, लीडिंग प्रोड्यूसर ऑफ कॉपर, चाइल्ड, गुड. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग प्रैक्टिसेस विल नॉट कंजर्व एलपीजी इन योर किचन. ध्यान से सुनो, सोकिंग द दाल फॉर सम टाइम before cooking it, cooking food in a pressure cooker, keeping the vegetables chopped before lightening, lighting the gas for cooking, cooking food in an open pan kept on low flame. Yes, Angel has given answer, cooking food in an open pan. मैंने अभी बताया, instead of open pan, we should use pressure cooker. तो open pan तो wastage of fuel होएगी, तो यही यहाँ पे answer आएगा. Next, distinguish conventional and non-conventional sources of energy. Put a line in center. एक साइड आप conventional लिखोगे, दूसरी साइड non-conventional. Conventional में आप यही बताओगे these sources we are using from long period of time. ये हम बहुत सालों से use कर रहे हैं. उधर आप कहोगे उधर नॉन कन्वेंशनल में दीज आर ऑल्टरनेटिव सोर्सेज ऑफ एनर्जी, ऑल्टरनेटिव है एंड दीज आर ऑल्टरनेटिव सोर्सेज ऑफ एनर्जी. फर्स्ट इज कन्वेंशनल, देन नॉन कन्वेंशनल. Alternative कौन से हैं? And in future we will use them. These are alternative sources of energy, and we should use them. ऐसे कह दो. Next, इनमें से pollution कौन create करता है? Conventional और non-conventional? Please tell me. Conventional. तो अपने आप point बन जाएगा. Conventional में लिख दो कि they create pollution. उधर आप क्या कहोगे? They do not create pollution. इनमें से एग्जॉस्टिबल कौन है, नॉन एग्जॉस्टिबल कौन है? कन्वेंशनल कैन बी एग्जॉस्टेड, मे बी एग्जॉस्टेड,
उधर आप लिखोगे दे आर इनएग्जॉस्टिबल, या फिर ऐसे लिख दो दे आर एग्जॉस्टिबल, दे आर इनएग्जॉस्टिबल। कन्वेंशनल में एग्जॉस्टिबल, उधर दे आर इनएग्जॉस्टिबल। अब एग्जाम्पल बता दो, एग्जाम्पल कन्वेंशनल में आप बता दोगे फायरवुड, कोल, पेट्रोलियम, उधर आप बताओगे सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी एंड न्यूक्लियर पावर। सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, न्यूक्लियर पावर, इट्स इनफ। नेक्स्ट इज बायोगैस, नेचुरल गैस, बायोगैस एंड नेचुरल गैस। पुट अ लाइन इन सेंटर, एक साइड बायोगैस, एक साइड नेचुरल गैस। आप फर्स्ट पॉइंट बायोगैस में आप बताओगे ऑर्गेनिक वेस्ट सच एज डेड प्लांट एंड एनिमल मटेरियल, एनिमल डंग एंड किचन वेस्ट कैन बी कन्वर्टेड इनटू फ्यूल कॉल्ड बायोगैस। इट्स गिवन ऑन द फर्स्ट पैराग्राफ, इट्स गिवन इन पैराग्राफ बायोगैस फर्स्ट टू लाइंस। ऑर्गेनिक वेस्ट सच एज डेड प्लांट एंड एनिमल मटेरियल, एनिमल डंग एंड किचन वेस्ट कैन बी कन्वर्टेड इनटू फ्यूल कॉल्ड बायोगैस। यू हैव टू कंपेयर बायोगैस विद नेचुरल गैस। अब आप नेचुरल गैस में बताओगे इट इज फाउंड विद पेट्रोलियम डिपॉजिट्स। इट इज फाउंड विद पेट्रोलियम डिपॉजिट्स बाय एक्सट्रैक्टिंग इट इज फाउंड विद पेट्रोलियम डिपॉजिट्स बाय एक्सट्रैक्टिंग इट। नेक्स्ट बायोगैस में आप लिखोगे इट इज यूज फॉर डोमेस्टिक, इट इज यूज एज अ डोमेस्टिक फ्यूल, इट इज यूज एज अ डोमेस्टिक फ्यूल। नेचुरल में लिखोगे इट इज यूज एज डोमेस्टिक एंड इंडस्ट्रियल फ्यूल। बायो में आप लिखोगे इट इज यूज एज डोमेस्टिक फ्यूल, इधर आप लिखोगे इट इज यूज एज डोमेस्टिक एंड इंडस्ट्रियल फ्यूल। बायोगैस में आप बताओगे इट क्रिएट्स पॉल्यूशन, इधर आप लिखोगे इट इज क्लीन। बायोगैस में आप बताओगे इट क्रिएट्स पॉल्यूशन, नेचुरल में आप बताओगे इट डज नॉट क्रिएट पोल्यूशन, इट इज क्लीन गैस, ये पोल्यूशन क्रिएट नहीं करती। बायोगैस में आप लिखोगे रिन्यूएबल, इट इज रिन्यूएबल। बायोगैस में आप लिखोगे इट इज रिन्यूएबल रिसोर्स, उधर आप लिखोगे नॉन रिन्यूएबल। नेक्स्ट फेरस एंड नॉन फेरस मिनरल्स, फेरस एंड नॉन फेरस मिनरल्स। पुट अ लाइन इन सेंटर, एक साइड फेरस मिनरल्स, एक साइड नॉन फेरस। फेरस में आप बताओगे they contain iron, non ferrous में बताओगे they do not contain iron।
दे डू नॉट कंटेन आयरन, इधर आप बताओगे आयरन ओर, मैग्नीज, आयरन ओर मैग्नीज, आर द एग्जाम्पल्स आयरन ओर एंड मैग्नीज, उधर आप बताओगे गोल्ड, सिल्वर, कॉपर, नॉन फेरस में गोल्ड, सिल्वर, कॉपर आर द एग्जाम्पल्स ऑफ नॉन फेरस मिनरल्स. नेक्स्ट, मेटालिक एंड नॉन मेटालिक मिनरल्स, मेटालिक एंड नॉन मेटालिक मिनरल्स. मेटालिक में आप बताओगे मेटालिक मिनरल्स कंटेन मेटल इन रॉ फॉर्म, मेटालिक मिनरल्स कंटेन मेटल इन रॉ फॉर्म. नॉन मेटालिक में बताओगे दे डू नॉट कंटेन मेटल्स, दे डू नॉट कंटेन मेटल्स. बी पॉइंट एग्जाम्पल बताओगे आप, एग्जाम्पल दे मे बी फेरस एंड नॉन फेरस, दे मे बी फेरस एंड नॉन फेरस. अब एग्जाम्पल आप चाहे फेरस की एक दे दो, एक नॉन फेरस की दे दो, क्योंकि वो दोनों ही है, बोथ आर करेक्ट हियर. They may be ferrous and non-ferrous. Example: iron ore, gold, copper. Mix दे दो ना. Non-metallic में आप बता दो. Coal, petroleum, limestone, mica. एक्सेट्रा, कोल, मिनरल, लाइमस्टोन, माइका, एक्सेट्रा. नेक्स्ट, सम एक्स्ट्रा क्वेश्चंस फ्रॉम द बुक यू हैव टू लर्न. फर्स्ट ऑफ ऑल तो पेज नंबर 31, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ विंड एनर्जी, बोथ आर गिवन. Advantages and disadvantages of solar energy, tidal energy, nuclear energy, biogas, geothermal energy. Here you have to learn two points of all. And all are given here. Is it clear na? And on next page also, ek minute main aur batati hu. पेज नंबर 28, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ ऑयल, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ ऑयल, नेचुरल गैस एडवांटेजेस. नेक्स्ट, फायरवुड advantages and disadvantages, coal advantages and disadvantages, idle power again advantages and disadvantages. You have to learn two points for each. Any two points you can learn from these topics. Any two points, friends, you can learn.